बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। माय नेम इज़ माजिद कादरी और आज मैं यहाँ पे अपना मास्टर्स इन जीआईएस का फाइनल प्रोजेक्ट आपको बताऊंगा कि मैंने फाइनल प्रोजेक्ट में अपने मेंबर्स के साथ मिलके किस चीज़ पे काम किया था। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। प्रोजेक्ट टाइटल हमारा था जी GIS इनेबल्ड हेल्थ फैसिलिटी मैपिंग ऑफ डिस्ट्रिक्ट कसूर, और ये हमने जो प्रोजेक्ट किया था GIS सेंटर पंजाब यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंडर किया था। प्रोजेक्ट सुपरवाइज़र हमारे थे ज़ियाउल इस्लाम मेओ साहब, ग्रुप मेंबर्स अली रज़ा इंजाज, मोहम्मद अली फराज और माई सेल्फ माजिद सईद। ये हमारे रोल नंबर्स मेंशन्स हैं। इसके बाद है जी टेबल ऑफ कंटेंट के हमने किन किन चीज़ों पे काम करना था। सबसे पहले इंट्रोडक्शन है, फिर उसके बाद नेशनल स्टैंडर्ड्स बताए जाएंगे, रिसर्च ऑब्जेक्टिव, स्टडी एरिया, मेथोडोलॉजी, मैप एक्वायरिंग, स्कैनिंग, जियो रेफरेंसिंग, डिजिटाइजेशन ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव बाउंड्री, डिजिटाइजेशन ऑफ तहसील एंड यूसीज, प्रेपरेशन ऑफ क्वेश्चनियर फॉर सर्वे, देन उनका सर्वे, डिजिटाइजेशन ऑफ हेल्थ फैसिलिटीज, देन एनालिसिस एंड एट द एंड कंक्लूजन। इंट्रोडक्शन, सबसे पहले ये बताया जाएगा जी हेल्थ फैसिलिटीज होती क्या हैं। हेल्थ फैसिलिटीज आर प्लेसेस दैट प्रोवाइड हेल्थ केयर। They include hospitals, clinics, outpatient care centers and specialized care centers such as birthing center. In Pakistan, types of health facilities are basic health unit BHU bhi kehte hain usko, rural health center RHC, tehsil headquarter hospital THQ and fourth district headquarter or teaching hospital DHQ. Health facilities management and GIS are two related fields. Health और GIS का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक है। Both depends on spatial data like location of health facilities, patient distribution and characteristics. The objective of a GIS are the management, acquisition, storage, maintenance, analysis, statistical, spatial modeling and display, graphic mapping of geographic data. GIS में बेसिकली हम तीन चीज़ों को बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं कि सबसे पहले डाटा एक्वायर किया जाता है, ठीक है, फिर सेकेंडली उसको स्टोर कहा किया जाता है, फिर उसके बाद है कि उस स्टोर डाटा पे फिर एनालिसिस परफॉर्म किया जाता है और एट द एंड फिर उनकी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होती है। और ये हम जो बेसिक पॉइंट्स हैं इनको मैप करेंगे हेल्थ फैसिलिटीज़ के साथ, उनको मैच करके। हेल्थ फैसिलिटी टाइप्स एंड नेशनल स्टैंडर्ड्स, बेसिक हेल्थ यूनिट्स BHUs, द BHUs हैव बीन एस्टेब्लिश्ड एट यूनियन काउंसिल लेवल that normally provides primary health care services. Basic health unit consists of one doctor, two lady workers and work for outdoor public treatment. Second one, rural health center RHC. Rural health center cover two or more union councils. It consists of two MBBS doctors and three or more workers to provide indoor and outdoor facility with approximately 10 beds, also laboratory facility. Third one is Tehsil Headquarter THQ. Headquarter cover a tehsil and consist of 8 or 10 MBBS and specialist doctors, and they provide services like dentist surgery, orthopedic, urologist and laboratory facility like X-ray, ultrasound, urine test and different disease tests, and also ambulance facility. Fourth one, district headquarter.
Teaching or district headquarters cover a whole district and consist of one medical superintendent, one additional medical superintendent and deputy medical superintendent with more than 20 doctors and specialists provides all type of facilities related to health like ventilator beds, ear, nose and throat treatment, neurology, skin care, maternity center, orthopedic, drug abuse treatment, dentist surgery and all laboratory tests. District headquarters also provide ambulance or ambulatory surgery services. ये जी basic जो basic health facilities हैं चार types की जो मैंने आपको बताई BHU, RHC, THQ and DHQ. अब हमने जो basic हमारा project का objective था कि research हम किस पे कर रहे हैं वो मैं आपको बताऊंगा. सबसे पहले जो हमने research objectives हैं हमारे mapping of administrative boundary, population data, health facility centers, development of special database of health facility centers, administrative boundary, population data, identifying standards of health facility centers and relation with population, set priorities for the allocation of healthcare resources, evaluate health programs and healthcare outcomes, example changes in health status as a result of intervention on healthcare program. अच्छा जी, सबसे पहले तो ये बताया जाता है जी कि आपने जो प्रोजेक्ट करना है या रिसर्च करनी है वो किस एरिया पे करनी है, आपका एरिया ऑफ इंटरेस्ट क्या है, कौन सी ऐसी जियोग्राफिकल लोकेशन है जिस पे आप अपनी रिसर्च को एग्जीक्यूट करेंगे. तो हमारा जो स्टडी एरिया है वो हमने लिया है डिस्ट्रिक्ट कसूर को. ये आप मैप में भी देख सकते हैं, ये हमने सर्कल किया हुआ है कसूर को. थोड़ा सा मैं आपको डिस्ट्रिक्ट के बारे में बताना चाहूँगा कि डिस्ट्रिक्ट कसूर क्यों इतनी नॉन प्लेस है और किस वजह से उसकी शोहरत है. कसूर इज़ अ डिस्ट्रिक्ट इन पंजाब प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान. कसूर वाज़ अ तहसील ऑफ लाहौर डिस्ट्रिक्ट अप टू 1975-6. इट वाज़ डिक्लेयर्ड अ डिस्ट्रिक्ट ऑन 1/7/1976 विद टू तहसील बट नाउ हैव फोर तहसील, कसूर, चूनिया, पत्तों की, कोट राधा किशन. टोटल एरिया ऑफ कसूर इज 3995 किलोमीटर स्क्वायर एंड पॉपुलेशन इज अबाउट 30 लाख. द सिटी इज आल्सो रेस्टिंग प्लेस ऑफ सूफी पोएट बुले शाह रहमतुल्लाह अलैह. उसके बाद जी हमने डिजिटाइजेशन स्टार्ट की. डिजिटाइज करना बेसिकली जो आपके हार्ड पेपर मैप्स होते हैं उनको डिजिटल फॉर्म में लेके आने के लिए कुछ सॉफ्टवेयर यूज़ होते हैं जो कि हम GIS में यूज़ करते हैं. हमारी GIS फील्ड में ArcGIS बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है. तो ये हमने अपने ArcGIS को यूज़ करते हुए जो हमारे पास पेपर मैप्स थे उनको हमने डिजिटल फॉर्म में लेके आए. तहसील कसूर इज़ आवर एरिया ऑफ इंटरेस्ट. इन तहसील कसूर टोटल यूसेज आर 41, वाइल यूजिंग 32% सैम्पल साइज वी सेलेक्ट 13 यूसेज. अब तहसील कसूर जो है वो बहुत बड़ी है, ठीक है. तो हमने अपना एक छोटा सा चंक निकाला जिसकी बेस पे हम अपनी रिसर्च परफॉर्म करेंगे. उसके अंदर जो हमने एरिया ऑफ इंटरेस्ट निकाला है वो है तकरीबन 13 यूसेज हैं जो कि टोटल तहसील का 32% सैंपल निकलता है. और उसके अंदर जो रूरल यूसेज हैं उनको हमने आर से शो करवाया है और जो अर्बन यूसेज हैं उनको हमने यू से सिंबलाइज किया गया. मेथडोलॉजी क्या है जी, सबसे पहले हमने डाटा एक्वायर किया है, उसके बाद हमने जो डाटा मैप की फॉर्म में था जो बिल्कुल हार्ड फॉर्म पेपर फॉर्म में था उसको हमने स्कैन किया, फिर उसको ओवरऑल इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक जियोग्राफ किया, फिर उसकी डिजिटाइजेशन की है एडमिनिस्ट्रेटिव बाउंड्रीज की, फिर डिजिटाइज की है ऑफ तहसील और यूसी लेवल तक. फिर उनकी जब हमने कर ली डिजिटाइजेशन फिर हमने उनके सर्वे किए. उसके लिए हमने बकायदा क्वेश्चनियर बनाए,
हर BHU RHC में हम जो हमारा एरिया ऑफ इंटरेस्ट की थी वहाँ पे गए फिज़िकली, हमने वहाँ पे उनको सर्वे किया, डॉक्टर से कॉन्वर्सेशन की, फिर नेशनल स्टैंडर्ड्स देखे गया कि वहाँ पे फॉलो हो रहे हैं कि नहीं। उसके बाद हमने जो डेटा हमने वहाँ से इकट्ठा किया फिर उनको एट्रीब्यूट फॉर्म में अपने जियोग्राफिकल डेटा के साथ मैप किया। अच्छा जी, ये है जी मैप एक्वायरिंग फॉर डिजिटाइजेशन ऑफ हेल्थ फैसिलिटी सेंटर। वी कलेक्ट बेस मैप ऑफ कसूर फ्रॉम गुड थिंकर ऑर्गेनाइजेशन कसूर इन हार्ड कॉपी फॉर्म। आल्सो वी कलेक्ट SOP शीट फ्रॉम मैपको लाहौर। ये हैं जी वो मैप्स जो हमने गुड थिंकर ऑर्गेनाइजेशन और मैपको लाहौर से कलेक्ट किए। ये हमें हार्ड फॉर्म में मिले थे, फिर हमने इनको प्रॉपर स्कैन किया और फिर इनको जियो रेफरेंसिंग किया। ये हैं जी जियो रेफ मैप्स। जब हम इनको वर्ड मैप के ऊपर डिस्प्ले करेंगे तो ये एग्जैक्ट वही लोकेशन हमें शो करेंगे। अच्छा जी, उसके बाद ये है कि जब हम उन जियो रेफ मैप्स को लेके आते हैं पाकिस्तान के नक्शे पे, तो फिर हमने उनको एक प्रॉपर बाउंड्री देनी होती है, जो कि सबसे पहले कंट्री लेवल, फिर प्रोविंस लेवल, फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल, फिर तहसील और UCs। ठीक है, तो ये हमें बता रहा है कि सबसे पहले कंट्री, जो ड्रॉप डाउन इस वजह से बताएगा कि सबसे पहले जो बाउंड्री होगी कंट्री बाउंड्री पाकिस्तान, फिर प्रोविंस, फिर डिस्ट्रिक्ट कसूर, फिर तहसील कसूर और फिर उनकी UCs। और जब UC लेवल पे हम चले जाएंगे तो फिर हमने वो हेल्थ फैसिलिटीज़ जिनको हमने GPS की मदद से मैप करना है वहाँ तक हम एक्सेस हासिल करेंगे। ये है जी डिजिटाइजेशन प्रोसेस है, ये आपको दिखाया जा रहा है कि ये कैसे। सबसे पहले हमने पूरे कसूर की चारों तहसीलों को मैप किया, फिर उसके अंदर हमने कसूर को फोकस किया, कसूर के बाद फिर हमने उसकी ईच UC को डिजिटाइज किया। उसमें से रूरल भी हैं, रूरल हैं और अर्बन दोनों टाइप की यूनियन काउंसिल्स हैं। जब हमने ये काम कर लिया फिर हमने उसके बाद एक क्वेश्चन ईयर तैयार किया, क्योंकि जब हमने जाना है वहाँ पे डॉक्टर्स के साथ कन्वर्सेशन करनी है तो आपने उनको किसी क्वेश्चन ईयर के अकॉर्डिंग सवाल करना है कि हाँ जी हम इस इदारे की तरफ से आए हैं और हम इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं और हमें आपका तआवुन की ज़रूरत है। तो ये क्वेश्चन ईयर हमने पंजाब यूनिवर्सिटी अपना जो हमारा इदारा था उसके साथ बैठ के, अपने सुपरवाइज़र ज़ियाल इस्लाम साहब के साथ बैठ के इसको बनाया। और फिर हम हर BHC और जितनी भी हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं वहाँ पर गए और वहाँ जाके हमने इसको फिल किया। फूड सर्वे एंड कलेक्टिंग हेल्थ फैसिलिटी एट्रीब्यूट डाटा, वी प्रिपेयर अ क्वेश्चन ईयर फॉर डाटा कलेक्शन ऑफ फैसिलिटी सेंटर्स विद द कोऑर्डिनेशन ऑफ डॉक्टर एजाज कुरैशी, वाइस प्रिंसिपल इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक हेल्थ पंजाब लाहौर। अच्छा, जब हमने ये काम करना होता है तो जाहिर सी बात है कि एक तो आपको अपने अदारे की इजाज़त चाहिए होती है, और दूसरा ये होता है कि जब आपने हेल्थ के काम के लिए जाना है तो वो कनेक्टेड इदारे जो उनको सुपरवाइज़ कर रहे होते हैं तो हमें उनकी भी इजाज़त चाहिए होती है कि हम यूनिवर्सिटी लेवल पे ये प्रोजेक्ट करना चाहते हैं तो हमें तआवुन की ज़रूरत है, तो आप हमें परमिशन दें। तो उसके लिए एक इदारा है पंजाब में PRSP, ठीक है, जिसके हैं वाइस प्रेसिडेंट डॉक्टर एजाज कुरैशी साहब, वाइस प्रिंसिपल इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक हेल्थ पंजाब लाहौर। तो इनके पास हम गए, इनसे हमने इजाज़त ली और अप्रूवल लेने के बाद फिर हमने क्वेश्चन ईयर तैयार किया। ये आप देख सकते हैं क्वेश्चन ईयर, इसमें हमने डिफरेंट चीज़ों को कवर किया कि हेल्थ फैसिलिटी सबसे पहले नेम क्या है हेल्थ फैसिलिटी का, फिर उसके बाद वो किस डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, टाइप ऑफ हेल्थ फैसिलिटी के वो BHC है, RHC है, या तहसील हेड क्वार्टर है या डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर है। फिर उसका ये देखा, क्योंकि जब हम गांव वाली साइड पर जाते हैं तो वहाँ पे हर विलेज का एक UC के अकॉर्डिंग एक अलग नाम होता है, फिर हमने उनके बकायदा प्रॉपर कि वो अर्बन है रूरल है, फिर उनके हमने GPS से जियोग्राफिक कोऑर्डिनेट्स लिए, फिर हमने उनकी पिक्चर्स लीं। सेकंड हमने ये किया कि हमने उस फैसिलिटी सेंटर में जहाँ पे लोग जाके इलाज करवाते हैं या अपनी मुश्किल जो भी उनको दरपेश आती हैं
जिस बीमारी के लिए वो दवाई लेने जाते हैं, तो वो हमने उसका डाटा भी कलेक्ट किया कि आया कि हम यहाँ पे आए हैं तो हमें पता चले कि इस एरिया में कौन सी बीमारी ज़्यादा पेशेंट आते हैं जिनका इलाज किया जाता है। ये हमने प्रॉपर अपने क्वेश्चनियर तैयार किया। फिर उसके बाद ये हमारी कुछ सर्वे की पिक्चर्स हैं जो हमने वहाँ पे जाके बुनियादी मरकज़ सेहत की पिक्चर्स लीं। ये एक उनका ऑर्गेनोग्राम है, इसमें लेडी हेल्थ विजिटर आती है, मिडवाइफ, दाई, फिर उसके बाद मेडिकल टेक्नीशियन, कंप्यूटर ऑपरेटर, लेडी हेल्थ सुपरवाइज़र, LH वर्कर उसके अंडर आते हैं। फिर जो लास्ट आपका स्टाफ बचता है डिस्पेंसर, नाइब कासिर, माली, स्वीपर और चौकीदार, ये नेशनल स्टैंडर्ड्स फॉलो किए जाते हैं। ये हमारी कुछ सर्वे की पिक्चर्स हैं। ये RHC का हमने सर्वे किया, कसूर का, और ये डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर का। अच्छा जी, जब हमने डेटा कलेक्ट कर लिया, प्रॉपर कोऑर्डिनेट्स ले लिए GPS से, फिर हमने उसको अपने सॉफ्टवेयर में ला के ArcGIS ArcMap एक्सटेंशन में उसको जो हमने सर्वे फॉर्म के ऊपर डाटा कलेक्ट किया उसको फिर हमने प्रॉपर एट्रीब्यूट डाटा को वेक्टर डाटा के साथ, जियोग्राफिक डाटा के साथ मैप किया। फिर हमने, जब ये आप टेबल फॉर्म में देख सकते हैं कि प्रॉपर वो क्वेश्चनियर की फील्ड जो थी जिसके थ्रू हमने मैप बनाए थे, और फिर उनको हमने प्रॉपर एट्रीब्यूट डाटा दिया कि जी कोऑर्डिनेट्स क्या हैं, एक्स कोऑर्डिनेट, वाई कोऑर्डिनेट, फिर उनकी किस ईयर से वो BHC बना हुआ है, कब से काम कर रहा है, ये प्रॉपर डाटा हमने इसमें एंटर किया। अच्छा जी, ये उसके बाद फिर हमने कुछ फाइनल मैप्स बनाए अपने कोऑर्डिनेट्स देने के बाद जहाँ जहाँ हमने सर्वे किया। ये अब आप देख सकते हैं वो वाली हमारी एरिया ऑफ इंटरेस्ट जहाँ पे हमारी यूसेज थी जो हमने निकाली थी 32%, उसमें फिर हमने ईच UC के अकॉर्डिंग जहाँ जहाँ हमने सर्वे किया वहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने फिर उसको मार्क किया हुआ है कि ये यहाँ पे था ये वाला बेसिक हेल्थ यूनिट। ठीक है, ये आप देख सकते हैं लेजेंड में कि जो ब्लू वाले हैं वो शो करते हैं कि BHU बेसिक हेल्थ यूनिट, फिर उसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर है जी ग्रीन कलर में, और उसके बाद आपका RHC है जी रेड कलर में, स्टडी एरिया ऑफ हेल्थ फैसिलिटी सेंटर। ये अब हम उसको एट अ बिगर लेवल पे दिखा रहे हैं कि जी ये कसूर था पंजाब का, फिर डिस्ट्रिक्ट कसूर को लिया गया, फिर उसकी तहसील कसूर ली गई, और फिर ये उस तहसील में वो वाला एरिया ऑफ इंटरेस्ट जिसमें हमने काम किया। ये फाइनल ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशंस हैं। उसके बाद जब हमने क्वेश्चन ईयर में, मैंने आपको बताया था कि जब हमने मैप बना लिए उसके बाद हमने क्वेश्चन ईयर में कुछ चीज़ें ये ऐड की थी, जैसे कि मैंने आपको बताया कि वो BHU या हेल्थ फैसिलिटी सेंटर्स उनमें कौन सी ऐसी बीमारी है जहाँ पे पेशेंट ज़्यादा उस चीज़ के आते हैं, तो हमने उसकी आबादी भी पहले कैलकुलेट की कि वो गांव या रूरल सेंटर या जो भी BHU है जहाँ पे है उस गांव की या उस एरिया की आबादी कितनी है। उस आबादी के अगेंस्ट फिर हमने वहाँ पे देखा कि कितने पेशेंट वहाँ पे आते हैं और उन पेशेंट्स में ज़्यादा कौन सी बीमारी पाई जाती है। ये हमने हर BHU का जब हमने डेटा लिया तो हमने ये एक खाना उसमें रखा था जिससे हमें पता चलता था कि कौन सी बीमारी जब हम सरफेस से जनरेट करते हैं। ये हमें दिखा रहा है जी एनालिसिस, दिस मैप शो अ पॉपुलेशन क्लासिफिकेशन ऑफ ऑल यूसेज इन तहसील कसूर, द डार्केस्ट वैल्यू शो द मोर पॉपुलेशन क्लस्टर दैन द लाइटर वैल्यू। अभी आप इस मैप में देख सकते हैं कि हमने इस पूरे एरिया को आबादी के लिहाज से कलर किया कि अब हमें इसमें पता चल जाता है पॉपुलेशन डाटा के अकॉर्डिंग कि जो सबसे ज़्यादा डार्केस्ट वैल्यू है उन यूसेज में आबादी ज़्यादा है। उसके बाद फिर हमने इसका किया, हमारा जो स्टडी एरिया था वो था पूरी तहसील का, और ये है हमारा एरिया ऑफ इंटरेस्ट जो यूसेज हमने सिलेक्ट की थी, उसमें हमें पता चल रहा है कि जी ये जो तीन है ना जो डार्कर वैलियाँ इसमें पॉपुलेशन ज़्यादा है। ये हम अपने, जब हम ArcGIS यूज़ करते हैं तो उसमें हम
स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करते हैं, तो ये उसके बाद हमारे पास ये सरफेसेस जनरेट होती हैं। उसके बाद जब हमें पता चल गया कि ये आबादी इन यूसेज में ज़्यादा है, फिर हमने उस आबादी के लिहाज से फिर हमने ये देखा कि कौन सी यूसेज में कौन सी बीमारी के पेशेंट ज़्यादा हैं। सबसे पहले हमने सेलेक्ट किया डायरिया। अब डायरिया में हमें वो बता रहा है कि जी ये वाली दिस मैप शोज द डायरिया डिजीज़ इन ऑल BHU ऑफ स्टडी एरिया एंड डार्क ब्राउन वैल्यू शो दैट इन दिस यूसी दिस वन ग्रीन कोड रूरल एरिया डायरिया पेशेंट आर मोर देन अदर्स। तो इससे हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमें वहाँ पे जो पेशेंट्स हैं जिनको डायरिया बीमारी बहुत ज़्यादा है, तो उसके अगेंस्ट फिर हमें उनको वहाँ पे फैसिलिटीज़ देनी चाहिए ताकि जो भी मसला वो क्रिएट हो रहा है, जिस वजह से हो रहा है, उसका सदवाब किया जाए और उसके रिगार्डिंग डॉक्टर्स और अमला वहाँ पे मौजूद हो। उसके बाद आ जाता है जी सेकंड जो हमने बीमारी या सरफेस जनरेट की वो थी डायसेंट्री। दिस मैप शो द डायसेंट्री डिजीज़ इन ऑल BHU ऑफ स्टडी एरिया एंड डार्क ब्राउन वैल्यू शो दैट इन दिस यूसी खारा रूरल यूसी डायसेंट्री केसेस आर मोर देन अदर यूनियन काउंसिल्स। द लास्ट डिजीज़ जो हमने सेलेक्ट की, जो हमने अपने क्वेश्चनियर्स के अकॉर्डिंग देखा कि कौन कौन सी बीमारी ज़्यादा यहाँ पे इन यूसीज में पाई जाती है, उसमें थर्ड वन जो हमें मिली वो मलेरिया थी। अब उसकी हमने सरफेस जनरेट की, अब ये डार्कर वैल्यू हमें बता रही है दिस मैप शोज द मलेरिया डिजीज़ इन ऑल BHU ऑफ स्टडी एरिया एंड डार्क ब्राउन वैल्यू शोज दैट इन दिस यूसी मलेरिया सरहाली कलां रूरल केसेस आर मोर देन अदर यूनियन काउंसिल। तो इससे जाहिर होता है कि फिर जी हमें वो वाली यूनियन काउंसिल जहाँ पे इस बीमारी के पेशेंट ज़्यादा हैं, तो उसके अकॉर्डिंग हमें वहाँ पे फैसिलिटीज़ ज़्यादा देनी चाहिए। लास्ट वन जो हमने अपने नेशनल स्टैंडर्ड्स को फॉलो किया, उसके मुताबिक हमने देखा कि एक यूनियन काउंसिल जो है वो एक हेल्थ फैसिलिटी सेंटर उसमें होना चाहिए। लेकिन जब हमने ओवरऑल अपने स्टडी एरिया को सर्वे किया तो हमें ये पता चला कि एक यूनियन काउंसिल ऐसी है कि जिसमें दो फैसिलिटी सेंटर्स मौजूद हैं जो कि नेशनल स्टैंडर्ड्स को फॉलो नहीं करता। अकॉर्डिंग टू द नेशनल स्टैंडर्ड्स वन यूसी कंटेन ओनली वन BHU बट ड्यूरिंग सर्वे इट वॉज ऑब्जर्व दैट इंडिकेटेड यूसी 24 रूरल हैव मोर देन वन BHU। अब ये हम बाद में जब प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाएंगे तो फिर हम बताएंगे कि जी ये क्यों है, तो फिर हमें पता चलेगा ये किस वजह से है। सेकंड वन जो हमने एनालिसिस किया कि जी नेशनल स्टैंडर्ड्स में ये होता है कि एक यूसी में एक बेसिक हेल्थ यूनिट लाजमी आना चाहिए, लेकिन ये वाला जो आप देख रहे हैं जो सर्कल हुआ रेड में येलो, इस यूनियन काउंसिल में कोई फैसिलिटी सेंटर नहीं था। According to national standards, one UC contained only one BHU, but during survey it was observed that indicated UC number 12U contained no facility center. A rural health center covered 3 or 4 union council, but during survey it was noticed that there were just 2 rural health centers in 13 union council which are less according to the standards। ये अब हमें अपने project को execute करने के बाद पता चला कि जो national standards को follow किया जाता है उसमें ये होता है कि 3 से 4 union council add हो के जो एक geographical area बनता है वहाँ पर एक rural health center जो है in 13 union council which are less according to the standards। तो ये भी हमारी finding थी कि जो नेशनल स्टैंडर्ड्स हैं वो यहाँ पे फॉलो नहीं हो रहे। एट द एंड कंक्लूजन, हम सब जानते हैं जी कि हेल्थ जो है वो एक सबसे अहम रोल अदा करती है इंसानी ज़िंदगी में, तो उसके लिए फिर हमें चाहिए कि हम बेहतर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करें अपनी आवाम को या अपने लोगों को। और सेकंड वन ये था जो हमने नेशनल स्टैंडर्ड्स देखे वो हमारे एरिया ऑफ इंटरेस्ट जो कसूर का जो हमने 13 यूसेस सेलेक्ट की थी उसमें नेशनल स्टैंडर्ड्स फॉलो नहीं हो रहे। लास्ट
Health care planning is a challenging field that depends on spatial data such as location and characteristic of health center demand. The present study has covered these issues by using GIS of district health facility center. तो ये जी हमारा फाइनल जो रिज़ल्ट था कि हमने जब देखा कि नेशनल स्टैंडर्ड्स फॉलो नहीं किए जा रहे, तो फिर हम अब एक रिपोर्ट देंगे आगे ताकि गवर्नमेंट लेवल पर इसको देखा जाए कि ये नेशनल स्टैंडर्ड्स क्यों फॉलो नहीं हो रहे, क्योंकि हेल्थ जो है वो एक इंसान की ज़िंदगी में सबसे अहम रोल अदा करती है। ये था जी मेरा आज का प्रोजेक्ट प्रेजेंटेशन। तो उम्मीद करता हूँ जो मैंने आपको समझाने की कोशिश की आपको समझ आई हो। तो थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।